नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार। उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली आप सभी स्टूडेंट्स का इंतज़ार समाप्त हुआ फ्रेंड, और जिस घड़ी का आप सभी स्टूडेंट लोग बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वो घड़ी आ चुका है। अभी हम लोग प्रेजेंट हैं TCS I1 डिजिटल जोन धनबाद झारखंड के सामने में, और यहाँ पे आज यानी कि 12 अगस्त फर्स्ट शिफ्ट की जो परीक्षा है वो स्टार्ट हो चुकी है, जिसका रिपोर्टिंग टाइम 8:30 बजे है। तो 8:30 बजे से स्टूडेंट की रिपोर्टिंग स्टार्ट हो चुकी है। हालांकि स्टूडेंट की जो संख्या है वो काफ़ी कम है, तो फर्स्ट शिफ्ट के स्टूडेंट ऑलमोस्ट एंट्री कर चुके हैं। तो अभी हम लोग जो भी सेकंड शिफ्ट के विद्यार्थी हैं या जो भी थर्ड शिफ्ट के विद्यार्थी हैं उन विद्यार्थियों से मिलेंगे भी और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर उनका जो उत्साह है वो किस लेवल का है। उसके बाद जब स्टूडेंट लोग एग्जामिनेशन दे करके निकलेंगे तो हम लोग स्टूडेंट से भी उनका ओपिनियन जानेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर उनका आज के एग्जामिनेशन के बारे में क्या कहना है। और जो भी स्टूडेंट यहाँ पे परीक्षा देने के लिए आने वाले हैं तो आप लोग आराम से आ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेंटर के लोकेशन की बात करते हैं तो बस स्टैंड से भी आपको इजी है, मतलब आराम से आपको ऑटो लेकर के डायरेक्टली यहाँ तक आ सकते हैं। और रेलवे स्टेशन से भी आते हैं तो वहाँ से आप जैसे कि डायरेक्टली आ सकते हैं, आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। एक बात का आप लोग विशेष ध्यान रखेंगे, जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन देने के लिए आएंगे तो आप लोग टाइम से आएंगे। भाई साहब, आपका भी एग्ज़ाम है क्या? नहीं भाई का दिलवाने के लिए आए हैं। कहाँ से हैं आप लोग? सिंदरी से सिंदरी। कितना दूर है यहाँ से? 22 किलोमीटर। 22 किलोमीटर। चलिए, किसी तरह कोई परेशानी? ठीक है, थैंक यू। तो आइए हम लोग कुछ स्टूडेंट से मिलेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि उनकी जो परीक्षाएं हैं वो कब है और क्या तैयारियां हैं टाइपिंग को लेकर के। तो आपका भी एग्ज़ाम है? नहीं, मेरा भैया है। किनका एग्ज़ाम है? कब है आपका एग्ज़ाम? आज ही सेकंड शिफ्ट में। आज सेकंड शिफ्ट में। कहाँ से आए? जमुई। जमुई। तो बताइए, CBT 1 में रॉ मार्क्स कितना आपका? CBT 1 में रो मार्क्स हाँ। 79। और नॉर्मलाइज मार्क्स? 92। 92। कौन कौन से लेवल के लिए क्वालिफाइड है? लेवल 2, लेवल 3। लेवल 2 और लेवल 3। लेवल 2 में कितना स्कोर है? लेवल 2 में 99। लेवल 2 में 99 और लेवल 3 में? 103। लेवल 3 में 103। 103। RRB सिकंदराबाद। सिकंदराबाद। तो आज टाइपिंग को क्या तैयारियां करके आए हैं टाइपिंग की? टाइपिंग भगवान भरोसे है। भगवान भरोसे है। क्यों भगवान भरोसे है? 30-35 का स्पीड है, बैक स्पेस यूज नहीं करना है। नॉर्मली गलती ज़्यादा हो जाएगा तो ऐसी छटे रहे हुए हैं। अच्छा, क्या बोले? ऐसे भी इनको बुला लेंगे ना, 103 है तो। इसीलिए इतने कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। अच्छा, तो मतलब कि ग्रुप डी का भी फॉर्म भरे हैं? ग्रुप डी देंगे? जब तक कहीं पूरा 100% नहीं हो जाए तब तक तो देना ही चाहिए। हाँ। अभी तो 99 या 90 प्लस मानेंगे। जिस दिन ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा, पैनल में नाम आ जाएगा, उसी दिन 100% मानेंगे। हाँ। तब तक प्रयास में लगे हुए हैं। अच्छा, तो ग्रुप डी कौन से जोन से फॉर्म भरे हैं? सिकंदराबाद ही है। सिकंदराबाद। अच्छा, तो ग्रुप डी की तैयारियां कैसी चल रही हैं? अभी तो फिलहाल जब CBT 2 का दे के आए थे उसके बाद टाइपिंग में लगे हुए थे। अब इसको दे के जाएंगे तो कुछ करंट अफेयर वगैरह पढ़ लेंगे। ठीक, मिला जुला के तैयारी ठीक है। अच्छा, तो ग्रुप डी डेडिकेटेड है या फिर चल रहा है ग्रुप डी साथ में? चल रहा है साथ में। चल रहा है साथ में। क्या टारगेट रखे हैं ग्रुप डी का? बस इतना आ जाए कि मेरिट बन जाए, हाँ हाँ। टॉपर में नहीं आना है। अच्छा, हाँ, तो कुछ तो एक टारगेट रखे होंगे। 70 प्लस 75 प्लस आ जाए बस। 75 प्लस। हाँ। क्या लगता है ग्रुप डी का कट ऑफ कितना जाएगा? ये लगने से ही रेलवे सबको चौंका देता है। अंदाज़ा लगाना गलत बात है। हाँ। जिस तरह का पेपर आता है अपना 100% दीजिए। और तो आपकी परीक्षा कितने तारीख को है? 24 को है। 24 का कौन सा शिफ्ट? सिर्फ सेकेंड। सेंटर कौन सा सिटी में दिया? बालासोर उड़ीसा। कितना दूर है घर से? एक्चुअली किलोमीटर में तो नहीं देखे, लेकिन हावड़ा से है थोड़ा सा। अच्छा, ठीक है। 500-600 किलोमीटर मिनिमम तो होगा ही। हाँ, ठीक है। और कुछ कहना चाहते हैं? थैंक यू सर, आपको देखते थे हम चैनल पे आपका। आज आप आ गए चैनल पे। थैंक यू। और किसी को कुछ कहना है? बताइए, क्या नाम हुआ आपका? कुंदन कुमार। काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। हाँ, आपको आपसे मिल के खुशी जब है। चलिए, थैंक यू। क्या है आपका CBT 1 में रॉ मार्क्स? मेरा है 70 मतलब 68। नॉर्मलाइज मार्क्स? 82। कौन कौन से लेवल क्वालिफाइड है? लेवल 2, 3। लेवल 2 में कितना स्कोर है? लेवल 2 में 75। और लेवल 3? 83। बोर्ड? मुंबई। कैटेगरी? OBC। OBC। क्या तैयारियां NTPC की? बस टाइपिंग थोड़ा बहुत किए हैं, 1-2 महीना ऐसे ग्रुप डी में लगे हुए हैं। हाँ। और ग्रुप डी में कौन सा बोर्ड है? मुंबई। मुंबई? नहीं, वेस्टर्न मुंबई। वेस्टर्न रेलवे ना? तब तो आपका भी आ गया होगा शेड्यूल। हाँ। कितना तारीख को? 23 अगस्त फर्स्ट शिफ्ट। 23 अगस्त फर्स्ट शिफ्ट। कहाँ है सिटी? बालासोर बालासोर। उड़ीसा। एडमिट कार्ड अभी नहीं आया ना? नहीं।
तब तो आप लोग दोनों साथी हो गए। हाँ सब साथ है, मेरे गांव से सब वही है वही है, तो पूरा गांव जाएगा एकदम। एकदम। तो अभी कहाँ से आए हैं? अभी जमुई से। अच्छा अभी जमुई है, जमुई वाले लोग का सबका सेंटर सबका यही है? यहाँ ये भी जमुई। नहीं, सेंटर आजकल कुछ इसी तरह से दिया जाता है, एक पर्टिकुलर एरिया के लोगों को एक पर्टिकुलर जगह पे उठा के भेज दिया जाता है। जैसे कि एनटीपीसी के टाइम भी हम लोगों को देखने को मिला था कि धनबाद के जितने भी स्टूडेंट थे उनको सेंटर दिया गया था कटक में जाकर के हम लोगों ने कवरेज भी किया था। तो ग्रुप डी में क्या टारगेट है? ग्रुप डी में 70-80 लगभग। अच्छा। मॉक टेस्ट में उतना आ रहा है हाँ टेक्स्ट बुक से। अच्छा, तो क्या कंफर्म है ग्रुप डी? बिल्कुल, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं कुछ है। ना। ठीक है, और कुछ कहना चाहते हैं? नहीं, आपसे मिलके बड़ा अच्छा लगा। और 15 अगस्त आ रहा है तो तिरंगा तो हर घर तो आज़ादी का अमृत महोत्सव। बिल्कुल। थैंक यू एंड विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू सर। और किनको कुछ कहना है? किनको? अरे आप भी बोल लीजिए। क्या नाम है आपका? अभिषेक कुमार, अभिषेक जी, कहाँ से आए हैं? जमुई से। जमुई से। तो बताइए एनटीपीसी CBT 1 में रॉ मार्क्स कितना है? 74 था। 74। नॉर्मलाइज मार्क्स 81, 81। कौन कौन से लेवल क्वालिफाइड है? 2 और 3 में 2 और 3। लेवल 2 में कितना स्कोर है? 78, 78। और लेवल 3 में 79। 79। बोर्ड? बोर्ड है मेरा मुंबई। मुंबई। ग्रुप डी की तैयारी चल रही है? कैसी है तैयारियाँ? ठीक है, कितना टारगेट है ग्रुप डी का? वही मतलब 75 प्लस होना चाहिए। 75 प्लस। अभी मॉक टेस्ट में कितना स्कोर आ रहा है ग्रुप डी में? उसी बीच में रहता है, 70 से 80 के बीच में रहता 70 से 80 के बीच में। कहाँ से? है। मतलब प्लेटफॉर्म जॉन भरे हुए वेस्टर्न। नहीं, कौन से प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट लगाते हैं? प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम 5, 4 ये सब लगाए हैं। अच्छा। 5 लगा रहे थे, अभी 4 लगा दिया। तो टाइपिंग की तैयारियाँ कैसी हैं? टाइपिंग का नहीं है ठीक ठाक। नहीं है ठीक ठाक। कोई है जो टाइपिंग में एकदम आज फुल जोश में है? ये भैया सुन रहे आपके बारे में, आप गर्दा उड़ाने वाले हैं टाइपिंग में। जी। कितना मार पा रहे हैं टाइपिंग अभी? 55 का स्पीड। 55 का स्पीड? जी, तो कैसे इतना हाई प्रैक्टिस कैसे हुआ आपका? बहुत दिन से कर रहे हैं, 1 साल से, बहुत दिन मतलब कितना समय? 1-1.5 साल से। 1-1.5 साल से। अच्छा, ऑलरेडी रेलवे में जॉब कार्यरत है? नहीं एसएससी हुआ बिहार एसएससी में हुआ। अच्छा, बिहार SSC में। इसके लिए बधाई आपको। थैंक्स। तो बताइए, जो भी स्टूडेंट भविष्य में कभी टाइपिंग की तैयारी करना चाहते हैं वो तो तो लोग ऐसा क्या करें कि उनका भी टाइपिंग आपके इतना हो पाए? वो तो प्रैक्टिस का चीज़ है, और जब भी सीखे तो बिना बैक स्पेस का ही सीखे। अच्छा। हाँ, प्रैक्टिस के दौरान कुछ ऐसा ट्रिक्स वगैरह टाइपिंग के दौरान जो ना ऐसा कोई ट्रिक्स नहीं है, वो तो प्रैक्टिस का ही चीज़ है। ओनली प्रैक्टिस, जी, उसके अलावा कुछ भी नहीं? तो आपका CBT 1 में रॉ मार्क्स कितना है? मेरा है एक में है 78 पीटी में। हाँ, पीटी में। पीटी में था वही 44 था। नॉर्मलाइज मार्क्स? नॉर्मलाइज मार्क किया था 64। बोर्ड? बोर्ड मुंबई। मुंबई। अच्छा, यहाँ सभी मुंबई वाले ही हैं? जी। सेकंड शिफ्ट में मुंबई वाले ही होंगे? नहीं, सिकंदराबाद से। सिकंदराबाद ना। उसके बाद आप कौन कौन से लेवल क्वालिफाइड हैं? 5 और 2। 5 और 2। जी, लेवल 2 में कितना स्कोर है? 78। 78। और लेवल 5 में? लेवल 5 में याद नहीं आ रहा। याद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और कैटेगरी? OBC। ग्रुप डी में कौन सा जोन से भरे हैं? वेस्टर्न। वेस्टर्न रेलवे मुंबई? नहीं, अहमदाबाद। अहमदाबाद ना। तो आपका ग्रुप डी का एग्जाम डेट आ गया होगा? जी, कितने तारीख को एग्जाम है? 23 अगस्त। 23 अगस्त। कौन सा शिफ्ट? शिफ्ट तो नहीं देखा ध्यान अभी से। नहीं देखा। मतलब आपका भी वही सेंटर है जहाँ इन लोगों का है? जी, ठीक है, और कुछ कहना चाहते हैं? नहीं, और क्या कहें। थैंक यू। Thank विश you. यू ऑल द बेस्ट। तो फ्रेंड्स, ये हम लोगों ने आपके लिए प्री एग्जाम रिव्यू लाया। जैसे ही स्टूडेंट लोग फर्स्ट शिफ्ट का एग्जामिनेशन दे करके बाहर निकलेंगे, उनका भी कवरेज हम लोग आपको प्रोवाइड करवाएंगे। टेक्स्ट बुक जैसे प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो हमारा कूपन कोड है उमंग 10। इसको आप यूज़ करेंगे, आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड अप्लाई करके आप आसानी से टेक्स्ट बुक पास को परचेज कर सकते हैं। हमारा ये कवरेज आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।